फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मातृत। आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल मातृत में। आज जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हेल्दी दूध, इसमें सर्दी, खांसी, बुखार, गले में जो बलगम फंस जाती है, उन सभी को जड़ से हटाने का इसमें रामबाण इलाज है, जादुई नुस्खा। हाँ दोस्तों, आप बोल सकते हैं घर का देसी नुस्खा। जैसे सर्दी, खांसी, गले में खराश हो, ये आपके इस दूध से झटपट गायब हो जाएगी। तो ये दूध गर्मा गर्म नाश्ते का आधा घंटा बाद सवेरे, दोपहर, रात में लें। नॉर्मल है, अगर कोई परेशानी नहीं है, मौसम चेंज हो रहा है, तो हर 2 दिन में, हो सकता है 2-3 दिन में, रात में सोने से पहले ये दूध का सेवन करें। काफ़ी असरदार, इफेक्टिव होम रेमेडी मानी जाती है दोस्तों। आपके जो डाइजेशन प्रॉब्लम है वो भी उससे अच्छी हो जाएगी। सर्दी, खांसी, जुकाम सब गायब हो जाएंगे। तो आइए देखते हैं इस हेल्दी नुस्खे को। इस दूध में हमने क्या क्या, ये देसी नुस्खा के लिए हमने क्या क्या मिश्रण डाले हैं। तो आइए चलते हैं वीडियो। ये हेल्दी दूध का ड्रिंक बनाने के लिए मैंने 1 गिलास, बच्चे बड़े को भी पी सकते हैं, सवेरे, दोपहर, शाम, जब सर्दी, जुकाम, खांसी, छाती में बलगम जमा हो जाए। तो अब इसे हमें एक उबाल आने तक अच्छे से इसको खदका लेना है दोस्तों दूध को। सर्दी, खांसी, जुकाम में काफ़ी लाभदायक होता है ये दूध। इसमें सब घर के मसाले हैं हेल्दी। जब तक हमारा दूध गर्म हो रहा है, अच्छे से एक बॉयल आ जाए, तब तक मैं आपको बाकी के इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ क्या क्या यूज़ होंगे। एक चुटकी हल्दी पाउडर, ये मैंने 2 इलायची लिया है, उसको अच्छे से कूट लिया है। ये 3 लौंग लिए हैं, लौंग पाउडर कर लिया, उसको कूट के अच्छे से। और ये काली मिर्च है 3, उसको अच्छे से कूट लिया है। ये 1 चम्मच गुड़ का पाउडर। दालचीनी पाउडर आपके पास अवेलेबल है तो ठीक है, 1 चुटकी डाल लीजिए, ऑप्शनल है दोस्तों। ये देखिए, हमारा दूध अच्छे से गर्म हो रहा है। इसमें हम 1 इंच अदरक भी डालेंगे दोस्तों, अच्छे से कद्दूकस करके। अब इसमें हम अपने सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देते हैं। हमारा दूध देखिए गर्म हो रहा है, इसको अच्छे से उबाल आने देना है। 2-3 मिनट में अच्छे से ये उबाल आ जाएगा। इसे मैंने मीडियम हीट पे रखा है दोस्तों। इसमें हम अपने सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देते हैं दोस्तों। आप चाहे तो एक एक करके डाल दें, एक एक स्पून लेके। और इसे हमें अच्छे से स्टर करते रहें, हिला देना है ताकि सारे हमारे मसाले मिक्स हो जाए। इसे सवेरे, दोपहर, शाम में देना है आपकी। ये जब तक गर्म हो रहा है, तब तक हम अपना अदरक कद्दूकस करके इसमें डाल लेते हैं दोस्तों। इसमें मैंने 1 इंच अदरक कद्दूकस करके डाल दिया है। अब ये देखिए, इसमें कंटिन्यू इसको स्टर कर दे रहे हैं, जिसमें जो हमने इंग्रेडिएंट डाले हैं सब मिक्स हो जाएंगे अच्छे से। मैं आपको पास से दिखा दे रही हूँ। इसमें अगर आपको चाहिए तो 2-3 चम्मच पानी भी डाल सकते हैं। काफ़ी असरदार है ये गले की खराश, सर्दी, खांसी, मौसम चेंज हो रहा है तो बच्चे बड़े सवेरे, दोपहर, शाम में खाने के नाश्ते के बाद ही लीजिए, आधा घंटे बाद, इससे खून पाचन हो जाता है। ये देखिए, ये मैंने इसमें 1 गिलास लिया है मेजर करके। इसे ऐसे खदक आने दीजिए, जिससे इसमें सारे जो इंग्रेडिएंट्स हमने डाले हैं मसाले, उनका अच्छा इसमें मिश्रण हो जाए, प्रभाव आ जाए। आपकी जो बलगम जमा हो जाती है वो टॉन्सिल का फॉर्म ले लेती है दोस्तों, तो काफ़ी प्रॉब्लमेटिक करती है। फिर मौसम चेंज हो रहा है, सर्दी, ठंडी, जुकाम, तो ये घर के गरम गरम हेल्दी दूध से, हल्दी वाला दूध बोल सकते हैं,
काफ़ी इफेक्टिव है ये दोस्तों। इससे आपको से ठंड लगती है, जुकाम हो जाता है, नाक में जम जाता है आपका, सर्दी जुकाम, उसके लिए काफ़ी इफेक्टिव है। इसे हम वैसे ही नॉर्मल भी, अगर कुछ नहीं है, मौसम चेंज हो रहा है, तो आप 2-3 दिन में एक बार खाने के बाद रात में इसे गुनगुना पी लीजिए। काफ़ी राहत मिलेगी आपको गले में, आप बेटर फील करेंगे, रिलैक्स फील करेंगे। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें घर पे, बच्चे बड़े बुजुर्ग सबको दें, खुद भी लें। काफ़ी इफेक्टिव होममेड रेमेडी है ये दोस्तों। ये हल्दी दूध मैंने अच्छे से स्ट्रेन कर लिया है, ये देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। काफ़ी इफेक्टिव है, असरदार है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह हेल्दी डिशेस। अपने हेल्थ को अच्छा रखने के लिए, ये हेल्दी डिशेस चुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना मिले और बेल का आइकन को हिट करना ना भूलें, ताकि सबसे पहले वीडियो आप देख सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स, बाय बाय।